हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल टेक रियाज में। तो चलिए दोस्तों, आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा अपने एमआई फ़ोन में रिंगटोन कैसे लगाएं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा लेना ताकि आप देख सकें हमारी और वीडियो। तो दोस्तों, बहुत ही आसान तरीके में मैं आपको आज बताऊँगा एमआई फ़ोन में रिंगटोन कैसे लगाते हैं दोस्तों, या रिंगटोन चेंज कैसे करते हैं। तो दोस्तों, उसके लिए आपको सेटिंग वाली एप्लीकेशन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों, आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, मैं यहाँ पर अपने मोबाइल का मॉडल नंबर चेक कर लेता हूँ, मॉडल नंबर देख लेता हूँ। तो दोस्तों, आपको नीचे ऑप्शन मिल जाता है अबाउट फ़ोन। तो दोस्तों, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों, आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब आपको नीचे आना है, आपको। उसके बाद दोस्तों, यहाँ पर देखिए मेरे मोबाइल का मॉडल नंबर दिखा रहा है MI A3। तो दोस्तों, हमें करना क्या है, हमें बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों, हमें हल्का सा ऊपर की साइड करना है। तो दोस्तों, यहाँ पर एक ऑप्शन हमको मिल जाता है साउंड। तो दोस्तों, हमें साउंड पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों, आपके सामने इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब आपको नीचे की साइड आना है थोड़ा सा, फिर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है फ़ोन रिंगटोन MI रिमिक्स। तो दोस्तों, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों, आपके सामने यहाँ पर बहुत सारी रिंगटोनें शो करती है दोस्तों। यहाँ पर बहुत सारी लिस्ट खुल जाती है दोस्तों। आप इनमें से कोई भी रिंगटोन लगा सकते हैं दोस्तों। बहुत ही आसान तरीके में आप रिंगटोन लगा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको इसे चेक करके दिखा देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारी रिंगटोन है दोस्तों। एक एक करके आप इसको चेक करके कोई सी भी अपनी पसंद से दोस्तों यहाँ पर अपनी रिंगटोन लगा सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि मैं यहाँ पर एक रिंगटोन किसी को सेट कर लेता हूँ, लगा करके मैं आपको अपने फ़ोन में दिखा देता हूँ। तो दोस्तों, मैं यहाँ पर एक रिंगटोन आपको लगा करके अपने फ़ोन में दिखा देता हूँ दोस्तों। मैं इसको लगा लेता हूँ। उसके बाद आपको करना क्या है दोस्तों, आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देना है और अपने MI फ़ोन में रिंगटोन सेट कर देनी है। और दोस्तों, आपके MI फ़ोन में रिंगटोन लग जाएगी। तो इसी तरह से बहुत ही आसान है दोस्तों। तो दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा लेना ताकि आप देख सकें हमारी और वीडियो। तो दोस्तों, मैं इसको सेट कर देता हूँ। तो इस तरह से आप दोस्तों अपने MI फ़ोन में रिंगटोन लगा सकते हैं।